माँ, तू जानती है ना, जब कोई बच्चा बड़ा सपना देखता है तो लोग हंसते हैं। कभी कभी तो ऐसा लगता है जैसे सपनों की कोई औकात ही नहीं, जैसे ये सब सिर्फ किताबों में ही अच्छा लगता है। पर माँ, मुझे लगता है जिस दिन मेरी ये सपना पूरा होगा ना, तब यही लोग जो आज मुझे पागल कहते हैं, उसी दिन तालियां भी सबसे ऊंची वही बजाएंगे। अरे पगला गया है पप्पू, ये मशीन विशीन का ख्वाब छोड़ दे। गांव में खेतों से पेट भरता है, ख्वाबों से नहीं। माँ चुपचाप पप्पू की आंखों में देखती है और बोलती है, बेटा, लोग सपनों पर हंसते हैं क्योंकि वो खुद सपने देखना भूल चुके होते हैं। तू बस हार मत मान। तेरी माँ हर सांस में तेरे साथ है, चाहे ये दुनिया हो या नहीं। माँ की बात सुनकर पप्पू भावुक होके बोलता है, माँ, मैं हारने नहीं आया माँ। मैं कुछ ऐसा बना के दिखाऊंगा जो ना इस गांव ने देखा होगा, ना ही इस देश ने। तेरे लिए और उस दिन के लिए जब सब कहेंगे पप्पू पागल नहीं था, वो सपना था। खुले मैदान में पप्पू कुछ पुराना पंखा और बैटरी के तार को जोड़ रहा है। धूप भी बहुत तेज है, पसीने की बूंदें माथे से टपक रही हैं। तभी कुछ बच्चे और गांव वाले उससे बोलते हैं, अबे देखो देखो, अपना गांव का एलोन मुस्काया है, कूड़े से रॉकेट बनाएगा लगता है। अरे भाई, ये वही पप्पू है ना जो कह रहा था मैं बिजली बना दूंगा। यहाँ तो मोबाइल चार्ज करने की बिजली नहीं, ये गांव में प्लांट लगाएगा। भैया, इसका नाम बदल के पगला पप्पू कर देना चाहिए अब। पप्पू सब कुछ सुनता है पर वो कुछ नहीं कहता, बस चुपचाप तार जोड़ता रहता है। उसकी आंखों में चोट दिखती है, लेकिन होठों पर एक धीमी मुस्कान भी होती है। हंसो, जितना हंस सकते हो हंस लो। हर बड़ी चीज की शुरुआत मजाक से ही होती है, पर जिस दिन ये मशीन चलेगी ना, तुम्हारी हंसी की जगह तालियां होंगी। रात का समय, घर में दिया टिमटिमा रहा है, बाहर हवा में सन्नाटा है। तभी पप्पू अपनी माँ से बोलता है, माँ, तू ठीक हो जा। मैं कुछ ऐसा बनाऊंगा जो सिर्फ तेरे लिए होगा। तेरा बेटा वो रोशनी लाएगा जो सिर्फ घर नहीं, पूरा गांव चमका दे। तू कहती थी ना बेटा एक दिन नाम करेगा। मैं करूंगा माँ, तेरे नाम से करूंगा। पप्पू, तेरे पापा होते तो आज तुझे देखकर बहुत खुश होते। पर बेटा, याद रख, सपना देखना आसान होता है, पर उसे पूरा करने के लिए हर सांस को ताकत बनाना पड़ता है। मैं जानती हूँ तू हारने वालों में नहीं है। तेरा हाथ थाम के मुझे लगता है तू कर सकता है बेटा। तेरा विश्वास ही तो मेरी सबसे बड़ी ताकत है माँ। जब सबने मुंह मोड़ा, तूने मेरा हाथ थामा। अब इस हाथ से मैं सिर्फ जुगाड़ नहीं करूंगा, एक इतिहास लिखूंगा। अगले दिन पप्पू गांव के कबाड़ खाने में जाने के लिए निकलता है। कबाड़ खाने में पप्पू टूटी बैटरी, पंखे की पंखुड़ी, पुराने मोबाइल चार्जर सब उठा रहा है और अपने मन में सोचता है कि सपनों की शुरुआत चमक से नहीं होती, बल्कि वो धूल में पैदा होती हैं और पसीने से सींचे जाते हैं। मुझे हार नहीं मानी, लोहा हो या इंसान, असली आकार टपने के बाद ही आता है। मुझे न तो कॉलेज चाहिए न लैब, मुझे बस मेरा जज्बा चाहिए और माँ की दुआ। कुछ दिन बीत गए। पप्पू पहली मशीन बनाता है। सब गांव वाले मशीन को देखने के लिए आए होते हैं। मशीन चालू करते ही एक स्पार्क होता है और मशीन जल जाती है। इसे देखकर गांव वाले बोलते हैं, अबे देखा, पढ़ाई छोड़ के पागलपन कर रहा था तो यही होगा। अब इस जलते तार से खाना बना।
अरे रे, फिर से फेल हो गया पप्पू। पप्पू चुपचाप मशीन के जले तार उठाता है और अपने मन में सोचता है। आज मेरा सपना जला है, पर ये राख कल की रोशनी बनेगी। मैं फिर से शुरू करूंगा और इस बार तारीख नहीं, तकदीर बदलेगी। रात का समय, सब सो रहे हैं। पप्पू अकेला अपने घर के बाहर अकेला बैठा है और अपने आप से बोलता है। सब हंस रहे हैं, सबने मुझे छोड़ दिया, पर एक दिन इन्हीं तालियों की गूंज से माँ की नींद खुलेगी। एक दिन मैं रोशनी नहीं, इज्जत बनाऊंगा, क्योंकि मैं पप्पू हूँ और पप्पू हार नहीं मानता। कुछ ही दिनों के बाद पप्पू फिर से काम कर रहा था। इस बार सब कुछ सावधानी से कर रहा था। तभी एलईडी बल्ब जल उठती है और वो खुशी से बोलता है। अरे, बिजली आ गई, मेरा बल्ब जलने लगा। पूरे गांव वाले जमा हो जाते हैं। पप्पू की बल्ब जल रही थी। ये देख गांव वाले बोलते हैं। अरे सच में पप्पू ने इस कर दिखाया। ये तो हमारा गांव का इलॉन मस्क निकला। अगले दिन ही पंचायत भवन में सभा लगी। पप्पू सबके सामने खड़ा था, माँ की तस्वीर हाथ में लिए। सभी लोग उसके प्रशंसा के रहे थे। गांव का हर चेहरा अब गर्व से खिला हुआ दिख रहा था। जिसे तुम पागल कहते थे, आज उसी ने अंधेरे को रोशनी में बदला है। मैं कोई बड़ा आदमी नहीं, बस एक बेटे हूं जो अपनी माँ की ख्वाहिशों का कर्ज चुका रहा है। मेरे लिए ये तालियां नहीं, मेरी माँ की मुस्कान है। अगर वो होती तो कहती, पप्पू तू सच में मेरा सपना था।